এই মেগা যোগদান শিবির এর মধ্যে উপস্থিত আছেন ত্রিপুরা রাজ্যের সকলের নয়নের মণি, আমার আপনার সবার আদরের মহারাজা প্রদ্যোত কিশোর দেববর্মন মহোদয়, আছেন ত্রিপুরা সিটিজেন ফেডারেশনের সম্মানিত কনভেনর প্রাক্তন বিধায়ক তাপস দে মহোদয়। আমরা আজকে দেখলাম সারা রাজ্য থেকে বাঙালি, ত্রিপ্রাসা, মুসলিম, খ্রিস্টান সকল অংশের মানুষ দলে দলে আজকে ত্রিপুরা মাতাদের সামিল হওয়ার জন্য আবেদন করছেন এবং তাদের এই আহ্বানে সাড়া দিয়ে আমাদের প্রিয় মহারাজা তাদেরকে দলে অন্তর্ভুক্ত করছেন। তো আজকে আমাদের মধ্যে 145 ফ্যামিলির 2000 ভোটার্স, 145 ফ্যামিলিজ আর 2000 ভোটার্স আজকে বিভিন্ন দল ছেড়ে, বিশেষ করে বিজেপি এবং সিপিআইএম দল ছেড়ে আমাদের ত্রিপুরা মাথা দলে যোগদান করছেন। আমি তার মধ্যে উল্লেখিত কিছু নাম আপনাদের বলছি। আপনারা জানেন ত্রিপুরা রাজ্যের সম্মানিত তথ্য সংস্কৃতি মন্ত্রী, শিক্ষামন্ত্রী, সিপিআইএম দলের প্রাক্তন স্বর্গীয় শিক্ষামন্ত্রী অনিল সরকার মহোদয়ের সুপুত্র অভিজিৎ সরকার মহোদয় আজকে আমাদের দলে যোগদান করছেন সিপিআইএম দল ছেড়ে। আমাদের দলে যোগদান করছেন বিজেপি কিষাণ মোর্চা স্টেট কমিটির প্রেসিডেন্ট সেক্রেটারি তপন সিনহা মহোদয়। আমাদের মধ্যে যোগদান করছেন এনসিপি দলের এক্স প্রেসিডেন্ট এবং লোকসভা ক্যান্ডিডেট রামু বণিক মহোদয়। আমাদের মধ্যে যোগদান করছেন মজলিশপুর বিধানসভা কেন্দ্রের 2018 ইংরেজি অর্থাৎ গতবারের আইএনসি ভারতীয় জাতীয় কংগ্রেস দলের সম্মানিত প্রার্থী রাজীব গোপ মহোদয়। আমাদের মধ্যে যোগদান করছেন কংগ্রেস দলের এক সময়ের যুব কংগ্রেসের ভাইস প্রেসিডেন্ট সম্মানিত জহির আলী মহোদয়। আমাদের মধ্যে যোগদান করছেন আপনার কংগ্রেস দলের প্রাক্তন প্রেসিডেন্ট ছয় আগরতলা কেন্দ্রের বিশ্বজিৎ দেব মহোদয়। আমাদের মধ্যে যোগদান করছেন কাকরাবন বিধানসভা কেন্দ্র থেকে সিপিআইএম দলের সেক্রেটারি সম্মানিত উত্তম সরকার মহোদয়। আমাদের মধ্যে যোগদান করছেন পার্শ্বনাথ চক্রবর্তী ভাইস প্রেসিডেন্ট সাত রামনগর মন্ডল বিজেপি দলের ভাইস প্রেসিডেন্ট সহ আজকে আমাদের কাছে লিস্ট আছে, আমরা আপনাদেরকে কিছুক্ষণ বাদে দিয়ে দেব। আমাদের 145 পরিবারের 2000 ভোটার আমাদের আজকে যোগদান করছেন এবং তাদের সবাইকে মহারাজা আজকে পতাকা দিয়ে দলে বরণ করবেন এবং আমরা আজকে আপনাদের মাধ্যমে সারা রাজ্যের মানুষের কাছে একটাই বিনম্র আবেদন করব, আর ঘরে বসে থেকে নয়, সেখানে 2023 সালের বিধানসভা নির্বাচনে ত্রিপুরা মাথা দল ক্ষমতা দখলের একদম নজদিক পৌঁছে গেছে, সেটা সময়ের অপেক্ষা। সকল অংশে সিপিএম, কংগ্রেস, বিজেপি, অন্যান্য যারা পার্টিও আছে, সবাই সব দলের শুভবুদ্ধি সম্পন্ন যারা আছেন, শুভবুদ্ধি সম্পন্ন কর্মী নেতা যারা আছেন, সবাইকে ত্রিপুরা মাথা দল আপনাদেরকে স্বাগত জানায় এই পরিবর্তনে সামিল হওয়ার জন্য এবং আগামী দিনেও আমাদের এই ধারাবাহিকতা বজায় থাকবে এই কঠিন কথা বলে সবাইকে ধন্যবাদ জানিয়ে আমাদের প্রাণপ্রিয় মহারাজা আপনাদের উদ্দেশ্যে কঠিন কথা বলবেন, সেটাকে অবলম্বন করার জন্য আমরা অনুরোধ করছি। এখন আপনাদের সামনে বলবেন সম্মানিত আমাদের ত্রিপুরা মাথা দলের মাননীয় মহারাজা প্রদ্যোত কিশোর দেববর্মন মহোদয়। মাইক সে বলে ইয়েহি সে ডাইরেক্টলি বল মাইক। থ্যাংক ইউ অরূপ। মাননীয় তাপস বাবু কনভেনিয়ার টিসিএফ, অল দ্য মেম্বার্স জো আজ হামে জিসনে জয়েন কিয়া হ্যায়, মে আপ সবকো স্বাগত করতা হুম সবসে পহলে, অর মে মিডিয়া কো ভি ধন্যবাদ দেনা চাহতা হুম কি আজ আকর আপনে হামারা আজ জয়েনিং কা জো প্রোগ্রাম হ্যায় অর অ্যানাউন্সমেন্ট কো আপনে আপনে প্রেজেন্স সে হামে প্রোৎসাহন দিয়া হ্যায়। আই ওয়েলকাম ইয়োর প্রেজেন্স। অর মে সবকো এক হি বাত বোলনা চাহতা হুম কি 75 সাল মে ত্রিপুরা নে কোই ভি এক লেজিটিমেট ইয়া এক ক্রেডিবল রিজনাল পার্টি দেখা নেই। কংগ্রেস ও ডেমোক্রেসি মে ভি নাম কংগ্রেস থা, কোই অর পার্টি নিকলা তো ও ভি ন্যাশনাল পার্টি কা এক অফস্প্রিং নিকলা, লেকিন হমকো লগনা চাহিয়ে কি আগর পশ্চিম বঙ্গাল মে এক রিজনাল পার্টি তৃণমূল কংগ্রেস রিজনাল পার্টি
अगर उड़ीसा में बीजू जनता दल निकल सकता है, अगर महाराष्ट्र में शिवसेना निकल सकता है, तेलंगाना में हमारे केसीआर के पार्टी या आंध्रा में जगन रेड्डी का पार्टी निकल सकता है, अगर डीएमके आ सकता है, नॉर्थ ईस्ट में एनपीपी आ सकता है, एमएनएफ आ सकता है, मणिपुर में बहुत रीजनल पार्टीज है, तो हमारे त्रिपुरा में जहां में हम लोग हाईली पॉलिटिकल हैं, हम लोग अपने राजनीति को समझते हैं और हम ये भी समझ चुके हैं कि ये जो पॉलिटिक्स ऑफ तिपरासा नॉन तिपरासा बंगाली ट्राइबल हिंदू मुस्लिम क्रिश्चियन बुद्धिस्ट ये पॉलिटिक्स से हम सब गरीब रहे, कोई यहाँ में अमीर नहीं है, कोई गरीब है तो कोई ज्यादा और गरीब है, अगर किसी के पास नौकरी नहीं है तो जो दूसरा है जो बंगाली नहीं है तिपरासा उसके पास भी नौकरी नहीं है, हिंदू के पास नौकरी नहीं है तो मुसलमान के पास भी नौकरी नहीं है, अगर रास्ता खराब बनता है तो दोनों के लिए खराब बनता है। तो हम दोनों को लड़ाकर ये नेशनल पार्टीज ने हमारे लिए कुछ नहीं किया। और एक कल्चर है कि महाराजा वीर विक्रम एयरपोर्ट में कोई भी दिल्ली का छोटा से छोटा लीडर आ जाए, त्रिपुरा का बड़ा से बड़ा लीडर एयरपोर्ट में फूल लेकर माला डालने के लिए बैठ खड़ा हो जाता है, वो दिल्ली का छोटा से छोटा लीडर को भी हमारा त्रिपुरा का बड़ा से बड़ा लीडर एयरपोर्ट में इंतजार करता है। हमको लगता है कि कहीं ना कहीं हमने अपना सेल्फ रिस्पेक्ट अपना सम्मान खो दिया है। ये त्रिपुरा पुराना त्रिपुरा नहीं है। मैं निवेदन करता हूं आवेदन करता हूं कि यहां में मैंने कोशिश किया है कि पुराना जैसा जो सोच था माइंडसेट था उसको तोड़ के एक ऐसा आइडेंटिटी दे हमारे त्रिपुरा में जहां में आपको भी गर्व लगे कि हम कुछ कर सकते हैं, किसी का सहायता का दरकार नहीं है। सब लोग बोलते कि बहुत छोटा है, नहीं होगा, गोवा भी छोटा है, लेकिन अंदर विश्वास है। और हम लोग क्या चाहते हैं, तिपरा मोथा ग्रेटर तिपरान चाहता है, सोल्यूशन चाहता है, कॉन्स्टिट्यूशन सोल्यूशन चाहता है, अधिकार चाहता है, बंदूक उठाकर देश को छोड़ना नहीं चाहता। नेशनल पार्टीज ने उन लोगों से बात किया है जिन्होंने बंदूक उठाया है, जिसने अपने हिंदुस्तान के संविधान को नहीं माना, लेकिन जो व्यक्ति हमेशा बोलता है कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूशन, वही कॉन्स्टिट्यूशन जो बाला साहब अम्बेडकर ने हमको लिख के दिया, जिसमें हम समान हैं, सब समान हैं, जाति धर्म में एक है, वो बात करने के लिए तैयार नहीं। तो मुझे लगता है कि टाइम आया है कि हम भी बदले और हम भी आगे बढ़े। आई वेलकम पीपल वॉरियर्स फ्रॉम ऑल कम्युनिटीज, आप मेरे साथ हैं तो मैं भी आपके साथ हूं, और अगर हम सब एक साथ हैं तो दिल्ली हमें नहीं बताएगा कि त्रिपुरा को क्या करना है, हम दिल्ली को बताएंगे कि त्रिपुरा को ये चाहिए। जुमलाबाजी बहुत हो गया, हिंदुस्तान का संविधान सबसे ऊपर है, डेमोक्रेसी, मैं राजा का बेटा हूं लेकिन मैं आज डेमोक्रेसी के लिए फाइट करता हूं, मैं जानता हूं कि डेमोक्रेसी को बचाने से ही हमारा देश देश जो हिंदुस्तान है जो भारत है वो आगे बढ़ेगा। ये डिक्टेटरशिप नहीं चलेगा, ये चाइना नहीं है, ये नॉर्थ कोरिया नहीं है, ये सऊदी अरब नहीं है, ये हिंदुस्तान है, दुनिया का सबसे बड़ा डेमोक्रेसी। और अगर सबसे बड़े डेमोक्रेसी को आगे चलना है तो सबसे छोटे स्टेट्स को भी डेमोक्रेसी को मान के चलना पड़ेगा, और सबसे बड़ा दिल्ली को भी हमारे स्टेट में डेमोक्रेसी रखना पड़ेगा। अगर मीडिया के पास कोई भी सवाल है, मैं जानता हूं कि सबसे पहला सवाल अलायंस का होगा क्योंकि रुका हुआ रिकॉर्ड जैसा हमको भी रीरन करना बहुत अच्छा लगता, मैं फिर से जवाब दे दूंगा, आपको वही आंसर मिलेगा। लेकिन कभी कभी आपको ये भी सोचना चाहिए कि एक पार्टी जो आंचलिक है वो कुछ और हट के सोचकर सबको लेकर चलना चाह रहा है।
सब लोग बोलते थे तिपरा माथा कॉम्युनल है, मैं आने वाले इलेक्शन में तिपरासा को तो टिकट दूंगा, जो तिपरासा नहीं है उनको भी अधिकार दूंगा क्योंकि उनका भी अधिकार है ना, सुरमा में दिया, अब और सीट में दूंगा। हमने सबको आदर किया है और आदर करेंगे। तो अगर आपको लगता है कि तिपरा मोथा कॉम्युनल है, तो मैं आपको यहां में सब मीडिया के सामने एक सवाल पूछना चाहता हूं, मैं चैलेंज करता हूं, एक पार्टी को त्रिपुरा में मुसलमान को सीट दे के दिखा दे, नहीं देंगे। उनको दाढ़ी मुसलमान में दिखता है, विराट कोहली के में नहीं दिखता। उनको तिलक लाल दिखता है लेकिन एक औरत का सिंदूर नहीं दिखता जिसका बलात्कार होता है। तिपरा मोथा अलग पार्टी है, तिपरा मोथा प्रद्युत विक्रम माणिक्य का पार्टी है, जिसके पिताजी महाराजा के विक्रम थे, वीर विक्रम थे। हमने कभी भी सस्ता राजनीति नहीं किया और आज मेरे पास एक मौका आया है कि मैं कुछ बदलूं, तो मैं जरूर बदलूंगा। If you have any questions, I'll be more than happy to answer. I'm very happy that Abhijit has joined us. His father and my mother, we knew each other. वो CPM में थे, मेरे माँ कांग्रेस में थी, लेकिन कभी भी हमने भूला नहीं है कि अनिल सरकार ने SC के लिए क्या किया और SC ST के लिए क्या किया, OBC के लिए क्या किया। हम लोग बहुत आसानी से भूल जाते हैं जिनका contribution रहा, पार्टी अलग भी हो। मैं हमेशा आज भी कभी कभी याद करता हूँ नृपेन चक्रवर्ती का कॉन्ट्रीब्यूशन, सुधीर बाबू अच्छे इंसान थे, आज भी याद करता हूँ। जहां मैं अच्छे लोग, वाजपेयी जी ने बहुत अच्छा किया, आज भी मैं वाजपेयी जी का बहुत आदर करता हूँ। तो ये देश में सब खराब है और सब अच्छे नहीं है, ये हिंदी पिक्चर नहीं है कि 3 घंटा तक अमरीश पुरी प्राण खराब था और अमिताभ बच्चन अच्छा था। जिंदगी में हमेशा अच्छाई सब में है और गलत में भी सबका है, कौन अपने आप को सुधार सकता है और अच्छा बनाए उसको हमको देखना चाहिए। इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस प्लीज टू आस्क। Raj, you have said that you will welcome all these communities. You have you also said earlier yesterday that people from Manipuri, from the Bengalis, tribals, all these communities should come together in that. Chabagan, Adivasis were working in Chabagan, Manipuris, Maitais, Vishnupriya, Bengalis, SCs, all communities. Do you know, Devraj, how many fake SC certificates is there in Tripura? When genuine people are not given certificate and fake people are given certificate? आदिवासी अभी चा बागान वर्कर में आप जाइए, पहला स्टेटमेंट होगा आपको चा बागान वर्कर को अब 300 मिलता था, अब 350 देंगे, 200 मिलता था 250 देंगे। आपका पिताजी चा बागान में काम करता है, आपका बच्चा और आपका नाती चा बागान या पोती चा बागान में काम करेगा, ये कहाँ का डेवलपमेंट है? हाँ, मेरा पिताजी किसान था, मेरा बेटा चीफ सेक्रेटरी बन सकता है, ये होना चाहिए हमारा आशा। लेकिन पॉलिटिकल पार्टीज क्या बोलते हैं, आप जहां में हो वहीं रहो, हम आपको थोड़ा और पैसा दे देते हैं, ये नहीं चलेगा। So basically you said that you also give tickets to the non-tribals. Yes, and I'm going to give them. So are you looking at how many seats? We have planned for 40 to 45 seats. We are still working. We also want to ensure that there is no split in votes. I don't want to put up a candidate and divide votes. We are here to win, but we are also here to ensure that wrong elements are stopped. People who are against the grain of Tripura has to be stopped. So I am not going to put up candidates only to divide votes and make someone else win. मैं यहाँ में दूसरे पार्टी के जैसे वोट कटवाकरी करने नहीं आया हूँ। मैं चाहता हूँ कि जहाँ में हम कैंडिडेट्स दे वहाँ में हम जीते, और जहाँ में हमारा जीतना मुश्किल होगा वहाँ में मैं कैंडिडेट्स नहीं दूंगा। Please, please, sir. See, enlightenment only comes when you sit under a people tree.
I can only tell you what I've been telling you over and over again. We want Greater Tripura land under the Article 2 and 3 of the Indian Constitution. If the government of India has a better idea, please come and talk to us in writing. Please do not tell us verbally, because nobody believes a word of a politician. If you can give it to us in writing, if you, I don't know your name, sir, what's your name? Praveen Babu, if you have a better idea, you will give it to me in writing. I will show it to my supporters. If our people are satisfied, we will talk. If we are not satisfied, we will tell you no. But most of the communication which is happening to us, Praveen Babu, is verbal and oral. And I think that, what did N.C. Deo Barma do? अग्रीमेंट हो गया मोदी जी से मिले सब लोग बरामुरा में नाचने लगे हताई कतौर में नाचने लगे तिपरालन मिल गया चार साल पांच साल बाद क्या मिला कुछ नहीं मिला तो मैं बोल रहा हूँ जो भी आपको ऑफर करना है राइटिंग में दीजिए हम सबको दिखाएंगे उसके बाद हम बात करेंगे नाउ प्रवीर बाबू मैं आपको एक सवाल पूछना चाहता हूँ यू आर अ जर्नलिस्ट बट लेट मी आस्क यू अगर इफ आई गो टू दिल्ली एंड आई अग्री विदाउट एनीथिंग इन राइटिंग और मैं अपने लोगों को बोलता हूँ मिल गया मिल गया मिल गया सब लोग बोलेंगे आप सबसे पहले एक आर्टिकल लिखेंगे प्रद्युत मानिकिया ने दिल्ली में रुपया खाया है और अपने लोगों को बेच दिया गॉड हैज गिवन मी एवरीथिंग भगवान ने सब दिया है राजमहल दिया है पैसा दिया है एक चीज नहीं दिया नाम जब मैं मरूंगा तो मैं अच्छा नाम लेके जाना चाहता हूँ पैसा ये महल लेकर पैसा लेकर तो मैं ऊपर नहीं जाऊंगा आई वॉन्ट टू हैव अ गुड नेम एंड यू कैन ओनली हैव अ गुड नेम बाय नॉट कॉम्प्रोमाइजिंग एंड सेलिंग योर पीपल फॉर योर पर्सनल इंटरेस्ट I hope you respect. You may disagree with me, but at least you will respect that I am not a thief. Sir, ek question. Bolo. Sir, apni o ek shomoy Congress er shobhaboti chilen. Chilo. Eta CPM er shonge apnaro ekta fight chilo. Hmm. Ekhon sei Congress apni chhere diyechen PDO. Sei Congress ekhon CPM er shonge mane alliance e jacche, dutote jacche. Sei bishoye apni ki bolben? Kintu notun kotha to nai. আসামে জোট ছিল বিহারে জোট ছিল পশ্চিম বাংলায় জোট ছিল রাহুল গান্ধী সিপিএম এর বিরুদ্ধে কেরালে ওনার সংঘর্ষ থাকে বাট একটা কথা তো স্পষ্ট আছে কি আজকে ত্রিপুরা সিপিএম আর কংগ্রেসের কথা চলছে আই এম নট প্রিভি টু দ্যাট আই এম নিদার আ মেম্বার অফ দ্য সিপিএম আই এম নিদার আ মেম্বার অফ দ্য কংগ্রেস আই ইউজ টু বি আ মেম্বার অফ দ্য কংগ্রেস ইয়ে উনকা ইন্টারনাল পার্টি কা বাত হ্যায় I don't want to comment. Ek bar CPM and BJP came together in 1977 to defeat Indira Gandhi after emergency. Haan ki nahi? 1989 mein BJP, CPM, VP Singh ek hokar Congress ko haraya. Mehbooba Mufti and BJP were alliance partner. Congress Shiv Sena aaj alliance partner ho gaya. ये वहां में होता है जो लोग आइडियोलॉजी आइडियोलॉजी में बात कर रहे एक्चुअली मैं सिर्फ उनके इंटरनल मैटर में बोलना नहीं चाहूंगा इट इज देयर ओन आइडियोलॉजी ऑल साइड्स चेंज पॉलिटिकल अलायंस ममता बैनर्जी विच वांट्स टू स्टॉप बीजेपी वाज अ मिनिस्टर इन वाजपेयी जी गवर्नमेंट ऑल्सो तो पब्लिक को ये नहीं भूलना चाहिए कि सब कहीं ना कहीं उन्होंने अपना पोजिशन चेंज किया है मेरा पोजिशन मेरे लोगों के साथ है मेरा पोजीशन नहीं है कि नागपुर में क्या होता है दिल्ली में क्या होता है केरला में क्या होता है मेरा पोजीशन त्रिपुरा से रिलेटेड है आई डोंट वांट टू स्पेकुलेट वो लोग बड़े लोग हैं मैं छोटा पार्टी का छोटा लीडर हूं पर मैं अपने छोटे राज्य को आगे ले जाना चाहता हूं प्लीज ना एनसी देवर्मा सारे चार देश अनेक पे मंत्री हो गए আপ থোড়া ইজি মে বাত কিজিয়ে আমার বাংলা আপনার যেমন পরিষ্কার নেই তো আমি তো অত বিদ্বান নই আপনি সিম্পল কোশ্চেন বলেন হ্যাঁ হ্যাঁ বলেছেন আপনি যে 4.5 বছরে এনসি দমন করে রাজত্ব করার সময় বলেছেন যে উনার টিপারেন হয়ে গেছে নেতেছে সবাইকে নিয়ে উপজাতি সবাইকে নিয়ে হ্যাঁ এই বড় মুরালে তাহলে আপনি কি বলছেন সেই স্বপ্ন তো তাদের পূরণ হয়নি তাহলে এনসি দমন কি সেই নাটকটা কি কে করেছিল প্রশ্ন হিসেবে করেছিল সবাই সাথে देखिए एनसी देवर्मा अभी जिंदा नहीं है उनका अस्थि को अभी तक
गंगा में बहाया भी नहीं गया है। आप थोड़ा सा रिस्पेक्ट करेंगे कि हमारे हिंदू धर्म में जो अब जिंदा नहीं उनके खिलाफ कुछ बोलते नहीं। और ये अगर मैंने पॉलिटिकल माइलेज के लिए एक ऐसे इंसान के बारे कुछ कहा आज के दिन जब उनका अस्थि भी नहीं हुआ है, उनका समाधि को भी हमने गंगा में नहीं बहाया है, तो अच्छा नहीं रहेगा। लेकिन एक बात है कि जो लोग को लग रहा था कि टिपरा लैंड मिल गया है जब बारामूरा में हाथाई कौतौर में रोड ब्लॉकेट बंद हुआ था, उनको उनके खिलाफ विश्वासघात हुआ। अगर नहीं मिल रहा था तो बोल देते नहीं मिल रहा है, बात चल रहा है, लेकिन क्योंकि हमने बोला मिल गया तो उनका आशा को उठाया और बाद में तोड़ दिया। किसी को भी इतना विश्वास नहीं दिलाना चाहिए कि लास्ट में उनका दिल टूट जाए। मैं नहीं बोल रहा हूं कि मिल गया, मैं बोल रहा हूं मैं कोशिश कर रहा हूं, मैं सोल्यूशन भी मांग रहा हूं। आई डो नॉट बिकॉज देखिए दिल्ली के लीडर आके बोलेगा कि आपका बाटा इतना होगा, सेवन पे कमीशन होगा, ये सब बोलते रहेंगे, वो तो इलेक्शन के बाद दिल्ली में वापस चले जाएंगे। सुनील देवधर जी भी तो अब नहीं आते ना यहाँ, मिस कॉल करने से नौकरी मिल जाएगा। लेकिन जो त्रिपुरा में रहते उनको जवाब देना पड़ेगा, हम तो अपना घर वर भेज के नहीं जा सकते। तो कभी भी इतना मत बोलो जहां में अपने लोगों का दिल तोड़ दे, अपने जो आपके सपोर्टर्स है। तो मैं वैसा नहीं करता हूँ। एनसी देवबर्मा बड़े लीडर थे, आई हैव अ लॉट ऑफ रिस्पेक्ट फॉर हिम पर्सनली, बट आई थिंक दैट ही कुड हैव प्रोबेबली रिजाइन फ्रॉम द गवर्नमेंट व्हेन ही रियलाइज्ड दैट देयर वाज नो स्कोप फॉर हिज डिमांड एंड जॉइन हैंड्स विद अस। वी वुड हैव गिवन हिम रिस्पेक्ट एंड इन हिज लास्ट डेज मैं खुद उनके समाधि को कंधा देता, लेकिन नहीं हुआ। भगवान उसके आत्मा को शांति दे। और एनसी देवबर्मा नहीं कर सके, उनका सपना शायद मैं पूरा करूं या मैं नहीं तो कोई और करूं, लेकिन वो सपना तो पूरा करना पड़ेगा कहीं ना कहीं। जनजाति मोर्चा इज सो पावरफुल दैट दे डोंट वांट टू डू विलेज इलेक्शन बट दे वांट टू डू असेंबली इलेक्शन। लेट्स डू इट, आई एम रेडी। सी बीसी इलेक्शन, जब मैं बोलता हूँ डेमोक्रेसी इज अंडर थ्रेट, बीसी इलेक्शन क्यों नहीं कराया, वो डेमोक्रेटिक है। मैंने तो ये भी बोला था डोंट डू बीसी इलेक्शन विद सिंबल, फ्री सिंबल में करो, पब्लिक शुड नॉट सफर। बट देन दीज पीपल आर मोस्टली आफ्टर पावर, दे डोंट लाइक लिसनिंग टू द बुबागरा, बट दे डोंट माइंड गेटिंग अ जूता फ्रॉम सम लीडर फ्रॉम दिल्ली। दैट इज वाई वी आर इन दिस पोजिशन। बट आफ्टर 2023 I will like bring them back. I love them. They may be bad, but I still love them. They may be greedy. I still love them. Where can they go? They are our own people. So let's not hate them. Let's forget them. You know, ये मैं राहुल गांधी का कॉपी नहीं कर रहा हूँ, लेकिन नफरत बहुत ज़्यादा फैल गया है। I think we have to spread love also. 2023 अभी शुरू हुआ है, थोड़ा सा प्यार बांटेंगे, और जो बेवकूफ़ है उनको मानने से कुछ नहीं होगा, उसको प्यार समझा कर लाना पड़ेगा और उन लोग आ भी जाएंगे। लेकिन जो लालची है ना, वो पूरे जिंदगी लालची रहेंगे। सो व्हाट कैन यू से अबाउट देम। बट रिगार्डिंग वीसी इलेक्शन, दे आर स्केयर्ड, दैट्स व्हाई दे डिड नॉट कंडक्ट इट। हाई कोर्ट का सहारा लिया। अब वही लोग जो बोल रहे थे कि जब तक ग्रुप को राइट्स नहीं मिलेगा वीसी इलेक्शन नहीं होगा, आज भी सब ग्रुप को वोटिंग राइट्स नहीं मिला, लेकिन रेडी है क्योंकि अब दिल्ली से पैसा आएगा। Any last question? Yes, please, Praveen. Yes. No, I have got no reply from IPFT. I think IPFT is also talking to BJP. Maybe once BJP talks to them, they'll be in a clear mind. I have told IPFT very clearly. You know, Praveer Babu, मैं आपको एक बात बोलता हूँ. Can I? I'm not well physically, health wise, right? What is important? The name of a party or what people want? I want to give what people want. People want Thansa, unity. तो आई टोल्ड IPFT आपको नाम रखना है रखिए, मैं आ जाता हूँ आपके पार्टी में। सिंबल रखना है रखिए, आ जाइए, एक हो जाइए, क्योंकि लोग
चाहते हैं कि हम एक हो। पार्टी में कुछ नहीं है, नाम में क्या है। कल अगर प्रबीर बाबू आपको सलमान खान बोला तो आप सलमान खान नहीं होंगे। मुझे अगर कोई किसी ने बोला कि मैं ओबामा हूं तो मैं ओबामा नहीं हूं, मैं प्रद्युत हूं मैं प्रद्युत हूं, प्रबीर बाबू। तो पार्टी में नाम में क्या लिखा, एक हो जाइए, एक मंच में आइए। आपका डिमांड मेरा डिमांड भी 99.99% तो एक ही है। अपना ईगो को छोड़िए, एक सिंबल में फाइट करते हैं, अच्छे से फाइट करते हैं और अपना डिमांड को आगे रखते हैं। लेकिन अगर आप सिर्फ डिमांड को रखकर खुद एमएलए बनना चाहते हैं और डिमांड को बाद में बेच देंगे तो पब्लिक ये समझ चुकी है। तो मैंने आईपीएफटी को चिट्ठी में ये कहा है कि प्लीज एक मंच में आइए, एक होकर आइए, अलायंस नहीं, एक पार्टी बनिए। क्योंकि इलेक्शन के बाद अलायंस किया और बाद में तोड़कर फिर से आपने कहीं और चले गए, वो धोखा मैं दोबारा नहीं खाना चाहता हूँ। लेट अस बिकम वन पार्टी। टिकट चाहिए ले लीजिए टिकट, सिंबल रखना रख लीजिए, पार्टी का नाम रख लीजिए, प्रेसिडेंट रहना बन जाइए। मुझे मैं हूं बुबाकरा, दिल में हूं, आई डोंट हैव एनी प्रॉब्लम, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता मैं प्रेसिडेंट नहीं रहूं। लेकिन जो लोग को चाहिए वो दीजिए, क्योंकि पीपल वॉन्ट यूनिटी। और हाँ, एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वायलेंस को रोकिए, ये नफरत की राजनीति को रोकिए। और मेरा एक लास्ट स्टेटमेंट बिफोर आई क्लोज दिस इंटरव्यू, इफ आई मे से सो, दूसरे पार्टीज को, सीपीएम के वर्कर्स को मारा गया है, पीटा गया है 4.5 साल, 5 साल। कांग्रेस के लीडर्स को पीटा गया है, दिल्ली के लीडर को पीटा गया है, वर्कर्स को तो मारा गया, लीडर्स को पीटा गया। लेकिन एक ही पार्टी है जिसको ऑपोजिशन को जिसको कोई छू नहीं सका, वर्कर्स को कोई छू नहीं सका, लीडर्स को तो छोड़िए, वो है पीपरा मोथा। हमको कोई छू नहीं सका। तो मैं सीपीएम और कांग्रेस के वर्कर्स को भी बोलना चाहता हूं, एक ऐसा पार्टी है जो आपको सुरक्षा भी देगा, खुद भागेगा नहीं। यहां में पीपरा मोथा के जो वॉरियर्स लोग हैं, जो लीडर्स लोग हैं, अपने वर्कर्स को प्रोटेक्ट करते हैं। इसके लिए पहाड़ में कोई घुस नहीं सकता। अगर आपको देखना है और आपको भी प्रोटेक्शन चाहिए, आपको भी सुरक्षा चाहिए, तो हमारे संग आइए। उन लोगों के पीछे क्यों भाग रहे हैं जो दो डंडा खाने के बाद दिल्ली भाग जाते हैं। अगले 5 साल अगर आपको प्रोटेक्शन चाहिए तो त्रिपुरा मोथा इज द ओनली पार्टी विच कैन प्रोटेक्ट द पीपल ऑफ त्रिपुरा, और हमने दिखाया है ये। तो वहां इधर उधर भागने से कुछ नहीं होगा, हमारे संग मिलिए। हम सबको टिकट दे रहे हैं, हम सबको एम्पावर करेंगे, हम एससी को एम्पावर करेंगे, मुस्लिम्स को एम्पावर करेंगे। वैसे मैंने कहा, सब लोग बोलते सबका साथ सबका विकास, एक मुसलमान को टिकट नहीं मिलेगा, मैं बोल रहा हूँ 100% बोल रहा हूँ। यूपी में 400 सीट में एक को नहीं दिया, त्रिपुरा में 60 सीट में एक को नहीं मिलेगा। तो क्या है ये सबका साथ सबका विकास? एससी को मैं दूंगा, त्रिपुरा साहब को तो और भी दूंगा, मणिपुरी को दूंगा, आदिवासी को दूंगा, चाबागान को दूंगा, मैं सबको एम्पावर करना चाहता हूँ। तो आप लोग भी सोचिए, 5 साल डर डर के रहना है या एक संग होकर एक आवाज में डेमोक्रेसी के लिए फाइट करके कॉन्स्टिट्यूशन को बचाकर हमको रहना है। ये मेरा फाइनल वर्ड्स है। बेलाई बेलाई नो हम बाय, थैंक यू। ऑफ कोर्स कोर इशू, नो टेल मी समथिंग, कोर इशू इज देयर राइट? बीजेपी इज कोर इशू वाज व्हाट? राम जन्मभूमि, डिड दे कॉम्प्रोमाइज? बट ममता वॉज विद हर विद देम, चंद्रबाबू वॉज विद देम, बीएसपी वॉज देम वॉज विद देम, आर्टिकल 370 वॉज बीजेपी स्कोर इशू, डिड दे कॉम्प्रोमाइज? बट महबूबा मुफ्ती वॉज विद देम। सो कोर आइडियोलॉजी नोबडी कैन। टुडे मायावती बहन जी, बहुजन समाज पार्टी इज मेंट फॉर हू? बहुजन। But isn't Satish Mishra the General Secretary? Isn't he the MP? Didn't the Bahujans, the Muslims and the Brahmins, certain percentage, come with Mayawati to form a good government in Tripura, in UP? So the fact is, why can't we think like that? Why can only UP think like that? Why can't people of Tripura think like that? Wasn't there peace when the Maharajas were there? Muslims, Hindu Bengalis, Tripuris, didn't we live in peace? So what is the problem? The problem is दिल छोटा है। The problem is एक किताब दिया गया है हमारे शक्ल के सामने और बोलता है ये रूल बुक है, इसी के थ्रू आप जाइए, क्योंकि यही पॉलिटिक्स है त्रिपुरा का। अलग सोचिए, आई वॉन्ट टू चेंज द सिस्टम,
कोरोना के टाइम पीपल डाइड, टुडे यहां में अमित भाई यहां में आकर उन्होंने कहा भव्य राम मंदिर बनेगा अयोध्या में, हमारा मां त्रिपुरा सुंदरी मंदिर उसको डिस्ट्रॉय किया गया, असली पावर टीला में है, महाराजा धन्यवाद सपना में आया था कि उस टीला में मेरा मूर्ति को रखो। आप लोग तो सब हिंदू है, बहुत लोग हिंदू है, हम लोग सब पूजा करते हैं, मैं भी हिंदू हूं, असली पावर टीला में, टीला को काट दिया गया, दुकान बनाया गया। तो जो काम नवाब ऑफ बंगाल नहीं कर सका, जो काम अंग्रेज नहीं कर सका, जो काम सीपीएम ने नहीं किया, गजनी वाला काम सोमनाथ को हमारा टेम्पल को बर्बाद कर दिया, तो ये सब तो बात है, बात करना पड़ेगा। एंड व्हाट इज पावर? पावर है कि एक एससी रामनाथ कोविंद को प्रेसिडेंट बना दिया तो एससी खुश, द्रौपदी मुर्मू को बना दिया तो हम लोग सब ट्राइबल्स लोग नाच रहे हैं यहां पे, ज्ञानी जेल सिंह को प्रेसिडेंट बनाया उसके बाद सिख राइट्स हुआ, सिखों का गला काटा गया, एम्पावर हो गया था सिख, अब्दुल कलाम मुसलमान तो सब मुसलमान ठीक है, प्रतिभा पाटिल फर्स्ट फीमेल प्रेसिडेंट, तो क्या वुमेन का रेप नहीं हो रहा इंडिया में? एक व्यक्ति को पोस्ट देके प्रद्योत को चीफ मिनिस्टर बना दिया तो सब ट्राइबल्स अमीर हो गया, हमारा प्रणब बाबू को प्रेसिडेंट बन गया तो क्या बंगालीज के पास पैसा आ गया? एक व्यक्ति को ऊपर का पोस्ट देकर लॉलीपॉप देकर पूरा कम्युनिटी को आप सिक्योर नहीं कर सकते हो। पास अ बिल इन द कॉन्स्टिट्यूशन फॉर द स्टेट ऑफ त्रिपुरा, त्रिपुरा हैज कॉन्ट्रीब्यूटेड द मोस्ट टू इंडिया इन द फ्रॉम द नॉर्थ ईस्ट, गिव अस समथिंग, गिव समथिंग टू द ट्राइबल्स, मेक अ लॉ विच प्रोटेक्ट द बंगालीज इन एडीसी एरिया। मैं बोल रहा हूं एक कानून बनाइए जहां में बंगालीज आर प्रोटेक्टेड इन एडीसी एरिया, एंड मेक अ लॉ सो दैट द त्रिपुरा पीपल ऑल्सो फील दैट दिस इज आवर स्टेट एंड वी हैव गॉट राइट्स, ब्रिंग अ सोल्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशनल सोल्यूशन। बट नो, दे आर टॉकिंग ओ पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर, एमपी, चीफ मिनिस्टर, उसमें कुछ नहीं होगा, ये लॉलीपॉप है और ये लॉलीपॉप से हम लोग समझ चुके हैं, वी वॉन्ट चेंज। लोकपाल लाइए, उसके बाद सिर्फ मुस्लिम्स को, मुस्लिम के लिए क्या पैकेज है? व्हाट इज द पैकेज फॉर मणिपुरीज? व्हाट इज द पैकेज फॉर हिंदुस्तानीज? वेयर इज द अकाउंटेबिलिटी फॉर फेक एससी सर्टिफिकेट अमंग्स द एससी कम्युनिटी इन त्रिपुरा? कोई पूछता है? सो दीज आर क्वेश्चंस व्हिच हैव टू बी एड्रेस्ड, एंड बिलीव मी मीडिया हैज द बिगेस्ट पावर। आई विल टेल यू, मीडिया में, ओपन मीडिया में बोल रहा हूं, आजकल गोदी मीडिया शुरू हो गया, अभी आएंगे देखना, आपको 10 लाख, आपको 15 लाख, आपको 1 करोड़, आपको 40 लाख, आपको 30 लाख, सब बोल के जाएंगे। इलेक्शन 5 साल तक फिर से आएगा, आपको 10% रुपया नहीं मिलेगा, और फिर से 2028 के इलेक्शन में आपको 1 करोड़, आपको 50 लाख, आपको 70 लाख। मेरे पास इतना पैसा नहीं है, लेकिन मैं आपको जो दूंगा वो सच्चाई में आपको मैं 90 दिन के अंदर दूंगा। ये लोग आपको बोल के हम लोगों को बेवकूफ बनाकर वापस चले जाते हैं। आप लोग भी समझिए, ये गोदी मीडिया, ये मीडिया को लोग बनाकर, बेवकूफ बनाकर हमें और हमारा यूनिटी को, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन को बर्बाद कर रहे हैं। मीडिया इज अ पार्ट ऑफ द फोर्थ पिलर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। आई अपील टू ऑल ऑफ यू, आर अ वेरी एक्सपीरियंस इंटेलिजेंट पीपल, डू नॉट फॉल प्रे टू द जुमला। थैंक यू। মহারাজার অনুমতি ক্রমে আজকের এই অনুষ্ঠান এখানে শেষ হচ্ছে। উপগ্রহ জিন্দাবাদ।